अब कुछ पेशेंट्स आते हैं और वो ये कंप्लेन करते हैं कि हमारे शोल्डर से क्लिक की आवाज़ आती है, ऐसे जैसे वापस जोड़ अपनी जगह पे आ रहा है। तो क्या ये नॉर्मल है? अब ये नॉर्मल कब होता है? अगर सिर्फ क्लिक की साउंड आ रही है, पेन नहीं है, स्वेलिंग नहीं है, शोल्डर इजीली मूव कर रहा है, तो ये नॉर्मल हो सकता है। कभी कभी ये होता है कि बबल आ जाता है टेंडन में, जिसकी वजह से जब हम शोल्डर को मूव करते हैं तो वहाँ से आवाज़ आती है। अब हमें कंसर्न कब करना चाहिए? जब अगर क्लिक साउंड के साथ साथ स्वेलिंग आ रही है, शोल्डर मूव नहीं हो रहा हमारा, शोल्डर मूव करते हुए दर्द आ रही है, वीकनेस फील हो रही है, या शो बाजू ऊपर नहीं उठाया जाता, तो फिर हमें कंसर्न करना चाहिए। हो ये रोटेटर कफ इंजरी या हमारे शोल्डर इम्पिंजमेंट के साइन भी हो सकते हैं।